वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज का दिन हम जा रहे हैं नीचे में और आज हमारा पास आ रहा है दो पिग का छोटा छोटा बच्चा, उसके लिए खोर बनाने के लिए। वो आज दोनों पिग हमारा घर में इनवाइट हो रहे हैं ना, इसलिए उसका क्या बैठने के लिए होम बनाने के लिए जा रहा हूँ। यहाँ पे देखिए ये पी जा रहा है। क्यों हंस रहे हो? उसका आज भी ऐसे खाली चला गया। देखिए तो आज के दिन के हमारा काम शुरू और आज दिन में होगा कुछ ऐसा काम, क्योंकि हम जा रहे हैं। डेली का हम लोग का कुछ न कुछ काम रहता है विलेज में, क्योंकि आज हम लोग जा रहे हैं सुंगुर को होम स्टे बनाने के लिए। और आज तो ये भी जा रहा है। देखो कितना खुश लग रहा है। ये तो एनी टाइम ही खुशी रहते। देखो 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 हौ कमेरे कुकुरी झर्यो पर्खिनु नि। पंदी, तुमको मालूम था क्या? जब तुम पहली बार हमको प्यार किया था ना, उस टाइम मालूम था हमारा घर में ऐसा काम करना पड़ता है बोल के? नहीं पता था। नहीं पता था। और बाद में तो तुमको मैं सभी बोल दिया था। तो हमारे घर में बकरी को घास काटना है, सुअर को दाना खोजने जाने के लिए बोलता था, फिर भी तुम आ गए। तो मैं तो तुमको बोला था अच्छे से लड़। लव इज ब्लाइंड भन्ने कहावत छ नि, प्यार अंधा होता है वो वाला कहावत है। वो हो गया, वो सच है। वो हो गया। वही हो गया। फिर भी तुमको तो बोला था मैं तो, तुम अच्छे से लड़का देख के चला जाओ, क्योंकि हमारा घर में। तो क्या करेंगे? हाँ, लड़का तो मिला था, जाने ही नहीं दिया। फिर भी आ गए ना हमारे साथ। हाँ। आ गए तो क्या, ऐसे अब चलना पड़ेगा, है ना? हाँ, ठीक है। लेकिन खुश हूँ। इधर देख के बोल दो, खुश हूँ। ऐसा काम करके खुश होना। देखो तो इधर ऐसे काम के करके ही खुश हूँ मैं। खुश हुए ना? हाँ। ठीक है, चलो थोड़ा वहाँ पे रुको। हाँ, हमारा ये भारी है ना, गर्म हो गया, थोड़ा रेस्ट करेंगे। तुमको तो, तुम्हारा पास तो नहीं है ना है तो मेरे पास भी अभी। ये तो थोड़ा ही पागल सा हो गया है। मैं यहाँ कोनी के चाहती। देखो ना ये क्या क्या। जल्दी करो। अभी भी पहुंच गया हम। ओ कितना गंदा कर दिया सभी ने। यहाँ से हटा दो ये लोग को, क्योंकि ये यहाँ पे गिराना है। ठीक है। ओ इसको ये भी निकाल दी ना, ऊपर का वो। हाँ, निकाल दिया। निकाल दिया। ओह सेट। अभी मैं जा रहा हूँ दोपहर के लिए कुछ उखाड़ने के लिए नीचे में, क्योंकि दोपहर के लिए खाजा बनाना है ना, क्योंकि अभी रेडी करके रखने से ब्रेकफास्ट। दोपहर में हम लोग ब्रेकफास्ट खाते हैं। अभी रेडी करने से हम लोग उस वो बाद में प्रेशर नहीं पड़ेगा, क्योंकि बाद में बहुत ज़्यादा काम रहेगा। उस टाइम तो ऐसे भूख लग जाएगा ना, इसलिए वो रेडी करना चाहिए। क्योंकि हम जा रहे हैं नीचे में, वो ब्रेकफास्ट के लिए कुछ ऐसा बना के खाएंगे ना। वो नीचे में है, वो खाने से अच्छा नहीं लगेगा। ये वाला देखिए तो, ये वाला इसको बोलता है सिमल तरुल। ये है, बहुत अच्छा रहेगा ना। इसका जो नीचे का फल रहता है ना, वो मिल्क टी के साथ खाने से इतना मस्त रहेगा ना, क्या बोलूँ। इसका अलग ही वो होता है, टेस्ट होता है। देखो तो वो इससे निकलता है। निकल दिया। यहाँ पे देखिए तो पंजी निकल रहा है थोड़ा थोड़ा। हाँ, और ये दो और एक ठो ये कहाँ पे टूट गया इसका, वो निकालना चाहिए ना। वो निकालो तो। वो जो बड़ा बड़ा होता है वो लंबा जाता है, इसलिए वो निकाल लिया। एक मिल गया और एक ठो ना टूटा हुआ है। दो तो टूटा लिया तुमने तो। इसको ना ये मिल्क टी के साथ खाने से ना इतना मस्त रहेगा ना। बहुत तुमको मालूम, तुमको मालूम ही है ना? है तो है ना मालूम। थोड़ा और घर भी ले जाएंगे ना।
और भाभी को भी देना है। ऐसा ऐसा टूट जाता है और पंदी इसको निकल रहा है, देखिए तो। और ये बहुत बड़ा बड़ा भी होता है, और ये 2 साल का और 1 ईयर्स का हो जाएगा तो इसके आराम से नहीं निकलता है, क्योंकि बहुत बड़ा बड़ा होता है ना ये। और ये तो 1 साल हो गया, नहीं हुआ 1 साल भी नहीं हुआ, ये है 8 मंथ का ये सब होता है, क्योंकि 8 मंथ का होने से थोड़ा इजी होता है ना ये निकालने के लिए। लेके जा रहा है ऊपर, छोड़ दो, वो हम लेके आएंगे। टेस्ट कर रहे हैं बोल रहे हैं ना, ये है तारो नहीं, ये आदमी ने खाने वाला क्या बोलता है इसको? तारो ही बोलता है इसको। इसको बोलता है नेपाली में क्या बोलता है इसको? लौंके पिंडालू बोलता है। ये भी ऐसा ही होता है, फल, इसका फल निकल के हम लोग चाय के साथ मज़ा लेता है ना, ऐसा होता है इसका फल। और आँख में डाल के खाने में और अच्छा लगेगा ना, हो जाएगा तुम्हारे लिए तो। ठीक है, चलो। ऐसा करता है ना, ऐसा करके देखिए तो, ऐसा करके निकलता है ये। इसका बाहर का कवर इजी से निकल रहा है ना, हाथ कट जाएगा। हाँ ठीक है, टूट गया, इजी से निकलते तो। हाँ ऐसा करके निकलते, ऐसा करके इसका ड्रेस निकल रहे हैं ना, देखिए ऐसे करके निकलते। इसका ट्रैक सूट उतर गया, देखिए। और अभी जो ये इसका ये बाहर का ये रहता है ना, ये ना पंदी बकरी को देने से बकरी सुई होता है, मालूम है? क्योंकि ये बिग जैसा रहता है ना वो बकरी के लिए, इसलिए इसको हम कहीं दूर लेके जाके फेंक देता है, नहीं तो ज़मीन का नीचे में जाके ज़मीन का नीचे डाल देता है। क्योंकि ये खाने से बकरी सिबलिंग तांग होता है, मालूम है? सिबलिंग तांग बोलने से डेथ होता है। एक रेडी ख़त्म हो गया ना? हाँ, एक ही पीछे है। एक ही पीछे, और तुम इसको वॉश करना है, ठीक है? और इसको मैं लेके जा रहा हूँ इसको ठिकाने लगाने के लिए, क्योंकि ये बकरी ने खाने से इसको हो जाएगा ना, इसलिए मैं लेके जा रहा हूँ ऊपर में। इसको ज़मीन के नीचे में गाड़ना पड़ेगा, और मैं यहाँ पे गाड़ूंगा इसको, यहाँ पे। क्या गाने? हाँ, वो इधर में भी एक गिर गया छोटा सा, नहीं तो क्या हो जाएगा बकरी फिनतांग मारेगा। हाँ, ये खाने से बकरी का जो यहाँ पे भी एक छोटा छोटा बच्चा है ना, वो सब भी मर जाएगा ना। मम्मी का नहीं छोड़ेगा तो नहीं। अभी देखिए पंदी इसको साफ कर रहे हैं ना, इसको वॉश कर रहे हैं पंदी, और इसको भी डाल देंगे, ये भी टेस्टी। हाँ टेस्टी रहेगा ना, वो बहुत और टेस्टी हो जाएगा ना। और दिखा तो, जो बड़ा बड़ा है ना इसको नीचे में करना पड़ेगा। और ये साफ कर रहे हैं, इसका ढक्कन है ना यो। भी रेडी हो गए ना? अभी पंदी में रेडी करने वाला है हमारे लिए ब्रेकफास्ट। आज मैंने जब बोला था मैं घर से निकलने के टाइम में, आज मैं जाके बनाऊंगा वो पिक का होम स्टे, क्योंकि पिक का होम स्टे आज प्रोग्राम कैंसिल हो गया है। क्योंकि जो लेबर रहता है ना, खेताला बोलता है, हमारा जो 1 दिन के लिए लेबर लगाता है वो नहीं आया, क्योंकि उसका कुछ काम के वजह से वो आज नहीं आया, इसलिए वो प्रोग्राम कैंसिल हो गया। क्योंकि ऐसा वीडियो आप मेरे साथ देखते रहिए, अंत तक देखते रहिए, क्योंकि दिन भर जो रियलिटी होता है विलेज में वो मैं दिखाता हूँ। आया हुआ है मेरा है ये पिक कांचा, देखिए ये है मेरा पिक। इसको मैं ऐसा कर देता हूँ, ये यहाँ पे सो जाता है। सो जाओ सो जाओ। हो देखो तो ज़्यादा से लड़ गए ना, क्यों इतना ज़्यादा लड़ रहे हो? ये सो गया, देखिए यहाँ पे है
और एक ठो कांची। ये है सब मेरा दोस्त। यहाँ पे भी है एक ठो, वो लास्ट टाइम वीडियो में देखा था, ये सभी छोटा छोटा था, अभी ये थोड़ा हो गया। तुम सुत्ने नसुत अहिले ल। यहाँ पे भी है एक ठो, सुत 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 तो। और यहाँ पे भी है 3 ठो। ए पाङ्री, हाँ घाम लागिरहेछ, सुत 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 सुत। यहाँ पे है एक ठो। और ऐसा वाला खोर बनाने के लिए आज मैंने लेबर बुलाया था, खेताला बोलता है, आज नहीं आया। और ये कांचा उतरी और इसको ऐसा कर देता हूँ, ये सो जाता है। सुत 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 सुत। देखे तो सो गया, सो गया। ऐसा करना चाहिए। देखो तो कितना आराम से सो गया। और एक ठो है ऊपर, वो तो आप लोग को लास्ट टाइम भी दिखाया था वीडियो में। वाह, तुम आने से ना यहाँ का चमक जाता है नीचे का जो है ना। अरे देखो तो थोड़ा थोड़ा देख रहे, हम देखेंगे। पक गया नहीं? ओ पक गया, बहुत अच्छे से पक गया। और पानी हाँ फेंक के रखिन्छ हैन। सुँगुर का चारो ये बंदी ने रेडी कर दिया, क्योंकि दिन में बहुत ज़्यादा काम रहता है ना। और ऐसे काम करते करते दिखाएगा तो वीडियो बन जाएगा आप लोग के लिए तो बहुत ज़्यादा, इसलिए हम लोग थोड़ा थोड़ा करके बना रहे हैं ना। ये बंदी ने बना दिया काऊ के लिए खाना। मैं तो नीचे चला गया था कुछ काम के लिए। तुम थे आज तो बहुत ज़्यादा काम कर दिया। तो देखो तो चाय भी बन रहा है, कितना अच्छा बढ़िया चाय। और इसके साथ खाएंगे वो दिन का तरुल। वहाँ पे ना वो पापा और भैया को भी बुलाना चाहिए, क्योंकि अभी हम करने वाला है दिन का खाजा, बोलता है वो इंग्लिश से बोलता है ब्रेकफास्ट। वो करने वाला है दिन का, सुबह का नहीं, दिन का 2 बजे का। क्योंकि शाम घर पहुँचते पहुँचते 5 तो बज जाएगा, 5 या 5:30 तो हो ही जाएगा। इसलिए आज कुछ काम था, इसलिए हम लोग यहीं पे नीचे ब्रेकफास्ट बना रहे, कुछ खाजा बोलता है वो बना रहे। और अभी भी बहुत ज़्यादा काम है। अभी ग्रास कटिंग करना जाना है बकरी के लिए और गाय के लिए, और सुअर को चारा देना है, और मुर्गी है उसको बस करते करते ऑलमोस्ट 5:30 तो हो ही जाएगा। इसलिए यहीं पे आज कुछ बना के लेके, आज नहीं डेली ऐसा होता है, क्योंकि डेली रूटीन ही ऐसा होता है। दिन भर काम करो और शाम तक और घर जाना पड़ता है। ऐसा होता है जो रियलिटी, जो हम लोग जो ग्राउंड जीरो में बोलता है करता है, जो हम किसान लोग ऐसा करता है, जो विलेज का होता है ना, ऐसा है। इजी नहीं है, फिर भी क्या करना पड़ेगा। ठीक है हाँ, वो तीखा तरुल के साथ खाने के लिए वो ऐसा बनाता है। इसमें थोड़ा सा नमक और ये वो ये भी तुम लेके आया था सुबह में? यहाँ ये वो मेरे तो पता नहीं। पानी ज़्यादा हो गया। हो जाएगा, हो जाएगा। लेकिन चटनी काम मस्त है ना। ठीक है ठीक है ठीक है। और यहाँ पे बन रहा है, ये देखिए तो कितना बढ़िया बन रहा है। और पिताजी को भी दे रहे हैं चाय के साथ तरुल खाजा है, ब्रेकफास्ट। ये है हमारा खाने का आज का 2 बजे का हमारा चाय। कितना बढ़िया चाय देखे तो, मिल्क टी ये है। और इसके साथ है ये, और इससे हम खाएंगे थोड़ा, ऐसा होता है। दादा किन मिठो बना? कति दिन बाद में खाया तो मीठो बनी, बहुत अच्छा है। चाय के साथ बहुत अच्छा रहता है। पहले का हमारा वो दादी माँ और दादी माँ का दादी माँ सभी ये खा के जिंदा रहता था यहाँ पे, क्योंकि उस टाइम इतना ज़्यादा वो नहीं करता था, क्योंकि बहुत ज़्यादा कठिनाई झेलना पड़ता था। इसलिए सभी ये जहाँ पे भी उगा होता है ना, इसलिए यही डाल के यही खा के जिंदा रहता था।
ऐसा बोलता है, इसे बोलता है कासाबा। देखिए तो कासाबा बोलता है इसे। यहाँ पे बना दे रहे पंदी मुर्गी का खाने के लिए चारो, और मैं रेडी कर रहा हूँ ये बकरी के लिए दाना, और वहाँ पे पाक रहा है गाय के लिए खाना, और यहाँ पे बन रहे रेडी हो गया अभी सुंगुर के लिए दाना। इतना सारा काम करना पड़ता है। ये है मेरा रियलिटी, वही विलेज लाइफ का, वही विलेज लाइफ का रियलिटी। देखिए यहाँ पे ये इसके लिए बकरी मुर्गी के लिए ओहो थोड़ा रखना चाहिए ना। उता प्लास्टिक राख्नु नि, आगो जलाउन सजिलो हुन्छ। अभी बकरी को हम सभी खत्म कर लिए और नीचे जाना है, लानु सजिलो हुन्छ और नि। टर्न आ गया बकरी के लिए, गाय के लिए, लक्ष्मी माता के लिए खोले। हाँ रेडी कर दो। हाँ ठीक है। और मेरा वो कहाँ है मशीन गन, घास काटने की मशीन गन यहाँ पे देख, डोरी यहाँ पे है। और यहाँ का थोड़ा काम खत्म कर दिया और जाएंगे ग्रास कटिंग करने के लिए। चलिए नीचे जा रहा है ना, अब जा रहा है गाय को घास देने के लिए। आज तो इतना वो हो गया मालूम है क्या बिजी नहीं, जब हम रोजगार जाके आते हैं ना मनरेगा से, कितना बिजी होता होगा मालूम, सोचिए तो। क्योंकि आज रोजगार बंद है ना। हाँ रोजगार बंद है। अभी ट्रन आ गया लक्ष्मी माता के लिए कुछ देने के लिए, और इसका वो भी करना है ना, गाय दुनु भन्छ काउ को, वहाँ से मिल निकलना है, और घास भी डालना है ना। और घास डालने के लिए ये पेड़ में चढ़ना पड़ेगा, क्योंकि थोड़ा वहाँ पे अभी मैं चढ़ने वाला हूँ थोड़ा इसका ऊपर, क्योंकि ग्रास है वहाँ पे, वो निकलना है। गिर जाएगा आराम से आस्ते से। स्पाइडरमैन स्पाइडरमैन वहाँ पहुँच गया। हमारा देख रहा है हमको? नहीं, आस्ते से। हाँ ज्यादा नहीं हुआ है। हम स्पाइडरमैन जैसे लगते हैं ना। स्पाइडरमैन से भी डेंजर। और गिराना है, वो बिस्तारी है। अब नीचे आ चुका है फाइनली। देखो अभी ठंडा हो गया, खाओ खा रहे हैं ना। वहाँ पे भी अभी ये भी दे खत्म करके हम मिल्क वो करेंगे, उसके बाद उसका ग्रास डाल के ऊपर बकरी घास लेके जाना है। ठीक है, उसके बाद पे काटना है, उसके बाद वो सुंगुर का वो, उसके बाद खत्म। अब हम करने वाला है गाय का बुब निकलने वाला है ना। ओए अंशी अभी कर रहे हैं ना सभी काम सीखना चाहिए ना। देखो ओए बाचा देखो तो पंदी सीख रहा है, ऐसा कर रहे, ऐसा करके थोड़ी दूता है, नहीं होगा तुम्हारे से। त्यत्रो बेसी सबै लाउने, इतना ज्यादा आमा यत्रो बेसी कति घाँस लाउनुहुन्थ्यो, खाँदैन बिगार्छ। यहाँ का काम खत्म और ऊपर जाएंगे बकरी के लिए कुछ ऐसा ही ग्रास डालने के लिए। अभी ट्रन आ गया सुअर के लिए चारो, और ये लेके आना है पंदी, ठीक है ना।
ओए नकराना हो इसको भी देना है। इतना सारा काम रहता है इसका टर्न, देखो कितना ज़्यादा काम रहता है ना। और इधर आ जाओ क्योंकि उधर जा कांची। और यहाँ पे इसका टर्न, और आइजा आइजा कान्छी के लिए है कांची के लिए, कांची क्योंकि बाहरी ज़्यादा खा रहा है। तुम इतना खाओ, हाँ तुम बाहरी ढूंढ के खाता है। यसलाई चाहिँ नि टमाटरहरू सबै उखालेछ कि यसको चाहिँ छुट्टाइ चाहिँ के लिए ये वीडियो इतना ही ख़त्म। अब काम फाइनली ख़त्म ही हो चुका है। अब बकरी को घास डालना है ओनली, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा इसलिए। और अभी तो 4 o'clock हो गया और वो देख रहे हैं ना सन, वहाँ से कट होने से 4:30 हो जाएगा इसलिए। और आप लोग भी मेरा वीडियो देखते रहिए, क्योंकि ये है सब्सक्राइब भी विलेज करते में। रहिए। जो अनसब्सक्राइब लोग ही ज़्यादा देख रहा है तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। हम लोग का वीडियो बनाने के लिए बहुत परेशान तो नहीं होता है, क्योंकि जो काम करते वक्त वीडियो बनाने के लिए थोड़ा तकलीफ रहता है, इसलिए थोड़ा कोऑपरेट कर दीजिए और हमारा वीडियो को शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। क्योंकि विलेज में ऐसा ही सर्वाइव करता है, हम नहीं सभी ऐसे ही करता है, क्योंकि मैं जो दिखाता हूँ वो रियलिटी है। और थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग एवरीवन, प्लीज़ शेयर एंड सब्सक्राइब।